ड्यूड गाड़ी का कंप्रेसर अभी मैं शेवलेट के अंदर अल्टर कर रहा हूं। तो ये फिटिंग मैंने बनाई है। इस गाड़ी के कंप्रेसर का प्रेशर आपको चेक करवाता हूं, जरा चेक करें। ये इसके ऊपर दोनों कैप लगी हैं, एक और दो। जब मैं इसको घुमाऊंगा तो ये कैप उड़ के ऊपर निकल जाएगी, इस कदर इसका प्रेशर है। तो ये देखिएगा, तो ये देखें, ये इसका प्रेशर इतना ज्यादा कि इसने ये कैब को उड़ा दिया। इस तरह का अगर आपकी गाड़ी के अंदर कंप्रेसर का प्रेशर है तो गाड़ी की ऐसी की कूलेंट जबरदस्त होगी। अल शिव ऑटो केयर EFI इलेक्शन कार है।